ये देखो, और ये गाड़ी कुछ गड़गड़ की आवाज आ रही है। तो हाय फ्रेंड यार, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल मस्कुले व्लॉग्स में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास में ये 100M डिस्कवर जो कि 2013 मॉडल है, और यार इस गाड़ी के इंजन का काम रिसेंटली अभी कुछ दिनों पहले हुआ था। और कंडीशन ये बनी कि जैसे हम इसमें किक वगैरह मारे तो इंजन के अंदर से गड़गड़ की आवाज आ रही है और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है और थोड़ा सा करंट मिस आउट हो रहा है। तो यार ये चीजें आप लोगों के साथ में शेयर करेंगे। मुझे 4 वाल वाली गाड़ी यार बहुत दिनों के बाद में मिली, तो यार एक खुजली सी हो रही थी कि आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाऊं। तो यार चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं एक बार इसका आवाज वगैरह सुना देता हूँ कि स्टार्ट करने में यार आवाज कैसे आ रही होगी। तो यार देख सकते हो डिस्कवर 100M है, जो कि यार मेरे हिसाब से तो काफी ज्यादा फेलियर गाड़ी है ये। एक बार साउंड सुन लो इसका, स्टार्ट करता हूँ। तो ये देख सकते हो यहाँ पे किक वगैरह एकदम स्लिप हो रहा है। अब इससे समझ में नहीं आ रहा होगा आप लोगों को। तो यार मैं एक बार सेल्फ इसका स्टार्ट करके दिखा देता हूँ माइक खोल के। तो देख सकते हो यहाँ पे आवाज सुनोगे। आप लोगों को शायद आ रही होगी। देखो ये मैंने एक बार सेल्फ दबाया इधर से, आप लोगों को दिख रहा होगा शायद। ये देखो, अभी गाड़ी कुछ गड़गड़ की आवाज आ रही है। क्या प्रॉब्लम है आप लोगों को दिखाते हैं और एक एक चीजें आप लोगों को बारीकी से समझाते हैं। वीडियो अगर पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक वगैरह कर देना। चैनल पे अगर घूमते फिरते कैसे भी आए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब वगैरह कर लेना। आप लोगों को ऐसी वीडियो हम देते रहेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर ऐसी प्रॉब्लम आती है या कुछ अलग से साउंड ऐसा बनता है, क्योंकि काफी ज्यादा हार्ड और काफी ज्यादा मोटा आवाज है, तो बारीक आवाज है ही नहीं है, तो आप जो मैकेनिक भाई हैं वो तो समझ चुके होंगे कि ये साउंड काय का आ रहा है। तो फ्रेंड यार चलिए स्टार्ट करते, वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करते। और सबसे पहले हम फर्स्ट में क्या करेंगे कि इसके छोटे वाले स्प्रॉकेट गियर का यार पैनल खोलेंगे, जो कि प्लास्टिक कवर, और उसके बाद में इस मैग्नेट वाले पल्ले को खोल लेंगे। उसके बाद में प्रॉब्लम आप लोगों को दिख जाएगी। तो यार उससे पहले क्या करना है, अपने को इंजन का ऑयल ड्रेन करना है। तो सबसे पहले हम इसका ऑयल वगैरह निकाल लेते हैं। ऑयल निकालने के लिए फ्रेंड हम क्या करेंगे, 18-19 का रिंग पाना वगैरह ले लेंगे। क्या बहुत से बंदे को पता नहीं है, तो यार 17 नंबर को ही 18 नंबर में पेल देते हैं और उसके बाद में नट की हालत कुछ ऐसी डैमेज कर देते हैं ताकि वो यार 18 में भी ना लगे। आप लोगों को अगर मजाक लग रहा होगा तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये कुछ इस प्रकार का हाल कर देते दोस्तों। देख सकते हो यहाँ पे छेनी हथौड़ी की मार का निशान वगैरह है, और ये यहाँ पे 17 नंबर जो पाना वगैरह लगाया इन्होंने, काफी ज्यादा टाइट रहता है। एल्यूमिनियम का नेट है फ्रेंड। तो यार क्या करेगा, इतना अगर कोई जबरदस्ती करेगा तो 17 नंबर में भी 18 नंबर में लग ही जाएगा। तो देख सकते हो काफी ज्यादा प्ले था। हालांकि मैंने इसे यार पहले से ढीला करके रखा था। आप लोगों को यार दिखा दूं कि इसमें यार कभी भी यूज करते हो कोई भी नॉर्मल प्लेटिना बजाज गाड़ी में, तो यार बोल्ट वगैरह चेंज हो सकते हैं, पर अगर कभी आपके पास में 100M वगैरह आ रही है तो नॉर्मली यार 18 नंबर से खोल लो ना। क्या मतलब बोल्ट वगैरह खराब करके कस्टमरों के पैसे वेस्ट करना है। तो फ्रेंड देख सकते हो कुछ इस प्रकार का हाल है, और यहाँ पे जो बोल्ट वगैरह है ये पूरा खुल चुका है। यहाँ पे हटना रहे फ्रेंड देख सकते हो, इसी वजह से साउंड वगैरह कर रहा था। जो कि इसका शॉर्ट आउट वगैरह क्या करेंगे नॉर्मली यार, आप लोग भी मैकेनिक हो, जब भी ये वीडियो को देखोगे तो क्या करना है, इसको ओपन करके यार अच्छे से इसका जो चाबी का जो लॉक रहता है, मैग्नेट की जो की रहती है, उसे प्रॉपर तरीके से बैठा लेना है। उसके बाद में इसे लॉक कर लेना है, और उसके साथ में जो इसका सेल्फ वगैरह गियर वगैरह इन्हें प्रॉपर तरीके से बैठा लेना है। तो यार ऐसी दिक्कत आएगी नहीं। और जो भी यार कस्टमर है या फिर मैकेनिक भाई है, तो आप लोग इस चीज को विशेष ध्यान रखें। और कभी अगर गाड़ी के इंजन में थोड़ा बहुत भी इश्यू आता है तो यार रिस्क बिल्कुल भी ना ले, नहीं तो आपके साथ में यार छोटे से यार खर्चे बड़े खर्चे में कन्वर्ट हो जाएगा। तो चलिए यार इससे पहले सॉर्ट आउट करते हैं। एक चीज और बता देता हूं आप लोगों को कि जब भी अगर ऐसी प्रॉब्लम आती है तो क्या है, इसकी टाइमिंग मिस आउट हो जाती है। जो ये मैग्नेट है इसका, तो यार इसकी टाइमिंग चेक करने के लिए नॉर्मली हम उधर से इसकी टाइमिंग वगैरह चेक कर लेते हैं पिस्टन वगैरह टॉप पे है कि नहीं है। उसके बाद में यहाँ पे जो इसका टाइमिंग रहता है, मैग्नेट की जो टाइमिंग रहती है, उससे हम प्रॉपर तरीके से चेक करेंगे, ताकि जो ऐसी जो आगे पीछे चालू होने में दिक्कत करती है, क्योंकि टाइमिंग की वजह से काफी ज्यादा लेट होती है। और यार इसमें यार चौक वगैरह है तो चलो अच्छी बात है, नहीं तो यार बाकी डिस्कवरों में तो उम्मीद ही मत करना चौक वगैरह की। ऑटोमेटिक चौक के नाम पे आप लोगों को चुतिया बनाते हैं बस, बाकी कंपनी वाले बाकी प्रॉपर तरीके से काम वगैरह तो करता नहीं। तो
तो उससे पहले बता दूं फ्रेंड यार, इसका तो टाइमिंग की जरूरत ही नहीं देखने की या चेक करने की। ये देख सकते हो मैग्नेट ऑलरेडी बहुत ज्यादा लूज है, और ये इसका यार क्रैंक वाला सॉफ्ट है, जो कि यार एक मेन स्टैंड पे खड़ा है यार। ये ऑटोमेटिक मूव कर रहा है थोड़ा सा हलाने में, तो यार इसे हम तो ऐसे ही ओपन कर लेंगे। आप देख सकते हो इसका जो टाइमिंग है, कहना चाहिए जो की है पूरी तरीके से यार बर्बाद हो चुका है, खराब हो चुका है। ये देख सकते हो कुछ इस प्रकार से गोल हो चुका है, तो यार इसे भी यार नया रिप्लेस करेंगे।